क्या आप जानते हैं, समुद्र में एक ऐसा ऑक्टोपस भी है जो खुद को बचाने के लिए दूसरे जानवरों की एक्टिंग करता है। इस अद्भुत जीव का नाम है मिमिक ऑक्टोपस। ये ऑक्टोपस खतरा महसूस होते ही अपने शरीर का रंग, आकार और चाल बदलकर दूसरे समुद्री जीवों जैसा दिखने लगता है। कभी ये लायन फिश जैसा दिखाई देता है तो कभी सी स्नेक की तरह लंबा होकर तैरने लगता है। और सबसे हैरान करने वाली बात यह है कि ये सिर्फ एक ही नहीं, लगभग 15 से भी ज्यादा अलग अलग समुद्री जीवों की नकल कर सकता है। इससे शिकारी जानवर भ्रमित हो जाते हैं और इसे हमला करने की हिम्मत ही नहीं करते। वैज्ञानिकों ने पहली बार इस ऑक्टोपस को 1998 में इंडोनेशिया के समुद्र में देखा था। इसके शरीर में खास क्रोमैटोफोर सेल्स होते हैं जो पल भर में रंग और पैटर्न बदल सकते हैं। इसी वजह से ये ऑक्टोपस समुद्र का सबसे बेहतरीन शेप शिफ्टर माना जाता है। अगर आपको ऐसे ही अनोखे और असली वाइल्ड लाइफ फैक्ट्स जानना पसंद है तो अभी लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें, क्योंकि प्रकृति में ऐसे रहस्य भरे पड़े हैं जो आपने आज तक शायद कभी नहीं सुने होंगे।